ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਅਪੀਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਵੋ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਣ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਆ ਆ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਆਗੂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਬਣੇ ਬਲਾਵੇ ਸਾਹਿਬ ਜਦਾ ਬਾਬਾ ਜਸ ਸਿੰਘ ਦੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਭਾਵੇ ਸਤਰੀਆ ਕਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਥ ਚਾਹੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਯੂਥ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਚਾਹੇ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਹੋਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਏਕਤਾ ਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇਣੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਏ ਦਿਨ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਆਗੂ ਐਸਾ ਬਿਆਨ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਚਿੰਗਾਰੀ ਸੁਲਝ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਠੇਕਾ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਫੜੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਠੇਕਾ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਫੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਲਿਆ ਆ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਠੇਕਾ ਲਿਆ ਅਸੀਂ ਲਿਆ ਠੇਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਛਡਾਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਸਾਦੇ ਕਿਉਂ ਸੀਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਜਾਓ ਉਦੋਂ ਸੋਚ ਕੇ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਨੇ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਜੇ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਨਾ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਇੱਥੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਏਕੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਘਿਨਾਉਣੇ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆ ਸਾਡੀ 40-40 ਸਾਲ ਦੇ ਤਜਰਬੇ ਕਿੱਧਰ ਗਏ ਸੋਚੋ ਸਮਝੋ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਹੀ ਮੋਰਚੇ ਭੰਨਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋੜਨੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਪੱਥਰ ਚੱਕਣ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸੀਗੇ ਕਿਹਨੇ ਚੱਕੇ ਪੱਥਰ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮੋਰਚਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤਿਆ ਜਾਣਾ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਿਰ ਬੈਰੀਕੇਡ ਭੰਨਣੇ ਪੈ ਗਏ ਟਰੈਕਟਰ ਕੌਣ ਚਲਾਊ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਭੰਨਣੇ ਨੇ ਬੈਰੀਕੇਡ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਤੋੜਨਗੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਗ ਗਏ ਹੁਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਦੇਖ ਲਿਆ 26 ਤਰੀਕ ਵਾਲਾ ਦੇਖ ਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਗੁਰਮੁਖ ਐਸੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਓ ਅਸੀਂ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ ਫਿਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਿਆਨ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲਵੋ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਏਕੇ ਦੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਯੂਥ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ ਫਿਰ ਹੀ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਕੱਲੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕਦੇ ਤਾੜੀ ਨਹੀਂ ਵੱਜਿਆ ਕਰਦੀ ਜਦੋਂ ਦੋ ਹੱਥ ਹੋਣਗੇ ਤਾੜੀਆਂ ਉਦੋਂ ਵੱਜਦੀਆਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਲਟ ਸਮਝ ਲਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਮਾਰਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਗੁਰਮੁਖੋ ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਰ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੇ ਉਹ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੀਤਾਂ ਰਾਹੀਂ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਰਹਿਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਫਿਲਮੀ ਸਟਾਰ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੱਗਾਂ ਬੰਨ੍ਹ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਇਹ ਫਿਲਮਾਂ ਸਟਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਹਿੱਟ ਕਰ ਲਈਆਂ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਜ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਰਾ ਪਿੱਸਾ ਛੱਡ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਫੇਰ ਲਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦਾ ਸਾਡਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਵੀ ਅਡਾਨੀ ਅਡਵਾਨੀ ਵਰਗਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਅੱਜ ਲੁੱਟ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈਣੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਅਡਾਨੀ ਅਬਾਨੀ ਦੀਆਂ ਆ ਜੀਓ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰਤਾ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਉਹ ਰਾਮਦੇਵ ਕਾਣਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਸਾਹ ਜਿਹੜਾ ਸਲਵਾਰ ਪਾ ਕੇ ਭੱਜ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਖਰੀਦੋ ਪਤੰਜਲੀ ਬੰਦੂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਜੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੜੇ ਮਲੰਗ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਵਸਤਾਂ ਲਈਆਂ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਚੜ੍ਹਾਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਅਤੇ 27 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ
गुरु कई कहते हैं साढ़े भी उन्होंने गुरु क्यों कहने गुरमुख हो जो गुरु ग्रंथ साहब महाराजियों के भगत जी का बिच बाणी आ गई फिर वह गुरु हो गए जो असं नमस्कार करते हैं उन्होंने प्रकाश दिहाड़ा आ रहा श्रोमणी शहीद बाबा संगत सिंह जी उन्हों भी प्रकाश दिहाड़ा 27 तरीक न बड़े धूमधाम के मनाया जाना है अखंड पाठ साहब के भोग पैणगे अते नाल ही वड्डी पद्धर ते महानगर कीर्तन इत्थे कीता जाणागा इस दे नाल गुरमुखो साडी भाईचारक सांझ कायम हुंदी है जे असीं गुरु रविदास दा इत्थे मना रहे हाँ पूरे वर्ल्ड दे विच पूरे भारत दे विच संदेशा जाऊगा आ मैनूं भाई साहब कह रहे सी तुसीं ब्राह्मणां दी गल करदे हो ब्राह्मणां दीआं भी कई किस्मां ने किथों आए ने इह जुरेसिया जिहड़ा देश है उत्थों आ के साडे इत्थे वड़ गए जिहड़ा चिट पावन एक नाम का ब्राह्मण है इन्हों दिया भी नस्लों ने वो जिहड़ा चिट पावन नाम के ब्राह्मण ने ना जिदे विच आर एस एस वाले आ गए ये सारिया तो खतरनाक ने BJP वाले ये सारिया तो खतरनाक ने मैनू बहुत कुछ गुरमुख प्यारो जानकारी मिलती है जो पढ़ना है पढ़ना पैंदा भी केड़ा केड़ा किदी किदी किस्म की है इस करके जिहड़े होर ने SC OC OBC जेंटी बजेंटी जिहड़े हिंदू वीर ने साडे वो साडे भरा ने इत्थे ही बैठे ने जिहड़े वो साडे भरा ने जिहड़े दिन रात ये मोर्चे दे विच डटे हुए ने साडा जिहड़ा समर्थन कर रहे ने इस करके वो साडे भरा ने वो नहीं हैगे जिहड़े RSS दे दल्ले ने BJP दे गुंडे ने उन्हां दा असीं विरोध करदे हां उन्हां नूं इत्थे इत्थे फर्म नहीं मान दिंदे गुरमुखो इस करके ये साडे भरा ने जिहड़े दिन रात साडे मोर्चियां दे विच डटे हुए ने साडा साथ दे रहे ने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई लबाणे जिन्हें भी हैं इस तरह करके ये साडे सारे भरा हैं जिस तरह जिमीदार दियाँ किसानां दियाँ किस्मां ने जट भी कह देंदे आ जाट भी कह देंदे आ लबाणे भी कह देंदे आ सैणी भी कह देंदे आ कमोजे भी आ जांदे ने ये किसानां दियाँ किस्मां ने इन्हां विच सारिआं कोल जमीन है ये किसान ने इस तरह करके ब्राह्मणा दी भी किस्मां ने जिहड़ा चिट पावन नाम दा ब्राह्मण है वह सब तो खतरनाक है इस करके ये RSS वाले वो हैं असी इन्हों का विरोध करते हैं दोबारा फिर दस देना मैं तुहानू इस करके गुरमुख साडा उन्हां दे नाल विरोध है जिहड़ा किसानां दा विरोध करता है जिहड़ा मजदूरां दा विरोध करता है जिहड़ा अजे तक साडे नाल नहीं आया जिहड़ा इत्थे नहीं आके बड़िया असी फिर की करना है फिर उन्हें उही कुछ करवाउणा है स्वागत करवाउणा ना पंजाब दे विच बण नहीं देना ना ही उन्हां दीआं फिल्मां बण देणियां ने ना ही उन्हां दे गाने चलण देने ने यह साडा अहदा करांगे क्योंकि हुण तक लोग सानू साडे नाउं ते पंजाब दे नाउं ते सरदारां दे नाउं ते विच मशहूर होए ने आपदे घर बना ले आपदे बंगले बना ले आपदे आप नूं कामयाब कर लिया ये साडे सिखी दे नाउं ते पंजाब दे नाउं ते हुण उहनां दा कोई भी असीं जिहड़ा है नौटंकी जिहड़े नाटक नहीं चलण देंगे असीं इस नौजवानां दे नाल है सारा नौजवान बढ़ चढ़ के 27 तरीक नूं पूरे भारत के लोग जिन्हें भी हैं वो शंभू इस बार्डर ते पहुँचण क्योंकि भगत रविदास जी महाराज अते बाबा संघ सिंह दा प्रकाश दिहाड़ा आपां ने सारे रल के मिल के निहंग सिंह जथेबंदियां संयुक्त किसान मोर्चे दे आगू अते सारा यूथ सारे नौजवान पूरा भारत देश पूरा वर्ल्ड दे विचों भी सानू फोन आउंदे ने वह भी उन्होंने भी हामी भर दित्ती है गुरमुख सारे बहुत खुश ने क्योंकि इस मोर्चे की ताकत बनती है आने वाले दिनों के असी वड्डी पद्धर ते प्रोग्राम आप जी नू जो दिते गए हैं उन्होंने नाल खड़ांगे अते वड्डी पद्धर ते नौजवानों नू लामबंद करांगे कि आओ घरां दे विच बैठण दा समां नहीं हैगा इत्थे बैठ के आपो अपनियां हाजरियां लवाओ अते मोर्चे नू कामयाब करो अज आ जिहड़ा मंत्री आ नरेंद्र तोमर इन्हें बयान दिता 4-5 घंटे पहला कहिंदा भीड़ दे नाल ये जिहड़े बिल ने रद्द नहीं होने होर भी तेरे प्यो दा कौं किवें करोगे तुसीं उह राह दस दो उह कर लैने आ उह कर लैने आ उह राह दस दो ये इकट्ठ ने मोर्चे ने फैसले करने है कूणा नूं रद्द कराउण दा जिहड़ा है ताकत इकट्ठ दी है भीड़ दी है जिन्ना साडा इकट्ठ होऊगा जिन्ना साडा एका होऊगा उन्नी छेती जिहड़े हन बिल रद्द होणगे हुण पूरे भारत दे विच लोग सारे 85% जिहड़े भारत दे लोग ने उह जाग चुके ने इन्हां दीआं जिहड़ीआं कोझीआं चालां ने RSS दीआं BJP दीआं उह नहीं चलणगीआं मैं तां हुण इह बेनती करूं तुहानूं
कि ये लास्ट प्रधानमंत्री है ये देश का भारत का, इतों बाद ना असी कांग्रेस का ना ये बीजेपी वालों का ना होर किसी पार्टी का प्रधानमंत्री बनाना है। साडा प्रधानमंत्री कौन होगा? किसान प्रधानमंत्री साडा होगा भारत का आने वाला। ਗੱਜ ਕੇ ਬਦੇ ਬੁਲਾਵੇ ਸਾਹਿਬ ਜਾਦਾ ਬਾਬਾ ਸੁਜਾਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਭਾਵੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਕੌਣ ਹੋਊਗਾ? ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋਊਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਭਾਵੇਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣੂਗੀ ਉਹ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਰੱਦ ਕਰ ਦੇਣੇ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਵੀ ਬਥੇਰਾ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾ ਲਿਆ ਸਾਨੂੰ, ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਭੁਸ ਘੁਸ ਪੈਟ ਹੋ ਗਈ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੀ। ਇਹ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਵੜ ਰਹੇ ਨੇ। इस करके एक किसानी मुद्दा है, किसानी मुद्दा रहन दिता जाए। ये बिल्कुल किसानों का मुद्दा, मजदूरों का मुद्दा, सानू राजनीतिक जिहड़े लोग ने उन्हां दीआं लूंबड़ चालां तों सानू समझ लेना चाहीदा है। अज बादल वाले भी टपदे फिरदे ने आउण नूं इत्थे, पहलां सेवा होके गई है कैंपी दी, हुण उह सोच लैण इत्थे नहीं आउण देणा किसे नूं। इह वोटां दे मारे तुरे फिरदे ने भी सानू किसे ने वोटां नहीं पाउणियां। ये सारे चट्टे बट्टे इक्को ही ने, कांग्रेस बादल बीजेपी जिहड़े होर पार्टियां ने ये कट्ठे ने अंदरों, क्योंकि इन्हां नूं पता है जे किसानी मोर्चा फेल अपने कामयाब हो गया ये सानूं किसे ने वोट नहीं पाउणी। नवीं पार्टी बणू इत्थे तां बणावांगे, डांके दी चोट ते बणावांगे नवीं पार्टी। किसानां दी पार्टी बणूगी, मजदूरां दी पार्टी बणूगी। इन्हां नूं हुण असीं पंजाब दे विच की पूरे भारत दे विच खंघण नहीं देणा। किसान आउणगे इत्थे, साडा प्रधानमंत्री किसानों का बनूगा, मजदूरों का बनूगा साडा देश। असी उत्थे गल होगी पार्लीमेंट के किसानों की, गल होगी मजदूरों की, गल होगी इत्थे साडे जिहड़े मुद्दे ने इन्हां उत्ते विचारां होणगीआं भी सानू की लोड़ आ, किसानों नूं कहदी लोड़ आ, इस टाइम देश नूं कीदी जरूरत है। साडा देश इह लोक लुट के खा गए, कांग्रेस खा गई, बीजेपी ने हद कर दित्ती, सारा कुछ बेच दित्ता है सरकार ने, सब कुछ सानू लुट के खा लिया। इस करके नौजवानों पढ़िया करो, ਮਨੂ ਸਿਮਰਤੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ, ਇਹ ਲਾਗੂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਅਸੀਂ। ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਆਰ ਅੰਬੇਡਕਰ ਭਾਰਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਲਾਗੂ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਲਾਗੂ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ। ਇਹ ਲੋਕ ਸੰਵਿਧਾਨ ਭਾਰਤ ਦਾ ਰੱਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮਨੂ ਸਿਮਰਤੀ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਮਨੂ ਸਿਮਰਤੀ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਚਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਕੁਛ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਜਿੱਤਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਏਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਜਿੱਤਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੋਰਚਾ ਜਿੱਤਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਡੀ ਹੋਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਅਣਖ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਦੂਰ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ, ਹੁਣ ਗੱਲ ਅਣਖਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਏਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਕਾਇਮ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇਹ ਮੋਰਚੇ ਜਿੱਤਣੇ ਹਨ। ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਏ ਗੁਰੂ ਦੀ ਲਾਡਲੀ ਫੌਜ ਨੂੰ, ਭਾਵੇਂ ਨਿਆਲੋ ਨਿਆਲ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ, ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਥੇਦਾਰ ਜੀ ਹੋਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਹਨੀ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਅਜਿਹਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਜੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਖੰਡਨ ਕਰਨਾ ਤਾਂ। ਜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਵਾਲਾ ਦੱਸਣ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣ। ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ 32 ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਰਲਾ ਕੇ 40 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਆਗੂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਵੋ, ਅਸੀਂ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉੱਥੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਉਸ ਆਗੂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਸਾਡੇ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ, ਉਹਨੇ ਬੜੇ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਅੰਦਰ ਨੇ ਉਹ ਉਸੇ ਦਿਨ ਤੋਂ
उच्च कोटि के जिहड़े वकील साडे इस किसान मोर्चे नाल भी संबंध ने, साडे इस मोर्चे के उच्च कोटि के आगू भी ने, उन्हां दा एक पैनल बनाया होया है वकीलों का, जिहड़े लगातार पहला इत्थे कैंप ला रखिया। बार बार कहा गया कि किसी परिवार का कोई नौजवान या जी जिहड़ा लापता है वह दस्या जाए, वह सारा कुछ लिखा गया, लिस्ट बनाई गई और बकायदा तौर पर जिहड़ा है जेलों में जाके उन्हां नौजवानों नूं लभ्या जा रहा साडे वकीलों के पैनल वालों, उन्हां नूं खर्चा दिता जा रहा, उन्हां दी पैरवाई की जा रही है, उन्हां ते जमानत जिहड़ी है वह भी कराइया जा रही, उन्हां दीआं जमानतां ते नाल हर एक तरह की उन्हां नूं जिहड़ी सहूलत है वह मुहैया कराउण दी। हाँ जी, सो मैं दस रहा सी कि जिहड़े वो नौजवान ने उन्हां बारे संयुक्त किसान मोर्चा बकायदा तौर पर चिंतित है। हर रोज़ एक मिनट जी हो गया धन्यवाद धन्यवाद, साडा ये संयुक्त मोर्चा उन्हां लई हरदम चिंतित है, हरदम कोशिश करता है, खर्च करना पवे वह भी करता, कानूनी पैरवही भी करता है। दूजे पास एक गल दुख दी है कि साडियां बीबियां बारे सोशल मीडिया से गलत गल गल्लां कहियां जा रही, वो बहुत माड़ी गल है, सारा कुछ पहला सानू देखना चाहिए, वो तो बाद जिहड़ा है इस तरह का जे किसी नूं कोई होर बार गुस्सा है वो गल कर लैण। सो जिवें बाबा जी होरीं कही है ठीक गल है, इन्हें दस दिती जे कोई किसान आगू ने इदां दी गल की है जिहड़ा ये कहिंदा है भी सानू ठेका नहीं है उन्हां नौजवानां दा, उन्हें गलत गल कही है, उहदी इत्थों भी कंडेम करदे असीं उस गल नूं, ते नाल अगे भी उहदे बारे विचार करके बनदी सज़ा दित्ती जाएगी। सो जे कोई बयान कोई दिता किरिया आ तां उह देता जाए दसता जाए। सो इस तरह के नाल असीं उन्हां नौजवानों बारे बकायदा तौर पर हर तरह की साडी जिहड़ा संयुक्त मोर्चा आ उह कोशिश कर रहा है। सो मैं बेनती करा हुण सरदार बचन सिंह जी होरियां नूं, क्रांतिकारी किसान यूनियन पंजाब दे आगू ने, उह जिहड़ा है अपने विचार पेश करन। उन्हां तो बाद पवन कुमार शोगलपुर सूबा कमेटी मैंबर आल इंडिया किसान फैडरेशन वो तैयार रहन। सत्कारयोग पंडाल में जुड़े मेरे भैन भरा मातावान बजुर्ग ते नौजवान साथीओ, पहला पंडाल नूं गर्म करिए, मैं दो नारे लावांगा उस तो बाद कार्रवाई शुरू करांगे। किसान मजदूर एकता जिंदाबाद, कुल दुनिया का कीर्ति कामा जिंदाबाद, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मेरे तो पहला जथेदार होना ने बड़े विस्तार नाल दसिया, मैं 26 नवंबर तो गल शुरू करांगा क्योंकि जो 26 नवंबर नूं असीं चल के आए सी ते शंभू बैरियर तो गल शुरू होई सी, उत्थे सारे समुचे जिन्ने लोग ट्रालियां लैके आए सी नाल नौजवानों ने रल के ते बैरीकेड तोड़े सी, उहदे नाल बजुर्ग भी सी ते नौजवान भी सी, नौजवानों ने अपने ट्रैक्टरां नाल बैरीकेड धू के कुछ हत्थां नाल चुक के बैरीकेड तोड़े, तीन बैरीकेड तोड़ के सिंघू मोर्चे तक पहुँचे सी। इस करके इस मोर्चे के नाल नौजवानों की भी लोड़ आ, जवानी की भी लोड़ आ, जोश की भी लोड़ आ, होश की भी लोड़ आ। इस करके सानू सारिया नू एकजुट हो के तुरना पेगा, एकजुट हो के चलना पेगा, इस मोर्चे नू जित के जाना आ, कानून रद्द करा के जाना आ। सत्कारयोग साथियों, ये कानून जिहड़े अज नहीं बने, सन 1991 च नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री ते मनमोहन सिंह वित्त मंत्री सी, जदों वर्ल्ड बैंक दीआं शर्तां दे तहत इन्हां ने एक गाइड समझौता कीता सी, गाइड समझौते दीआं ये मद्दां ही सारियां, उहदे विच्चों पहला इन्हां ने आस्ते आस्ते करके सरकारी अदारे खत्म किए आ, सरकारी अदारियां दे विच्चों पोस्टां खत्म कीतियां आ, जिहड़ी साडी अज नौजवानी वेली फिर रही आ। जे उह सरकारी अदारे चलदे रहिंदे ते अज साडे नौजवान बेरोजगार नहीं सी फिरने, क्योंकि लखां दी गिणती विच उहनां दे विच अज तक असामियां होर पैदा हो जाणियां सी, क्योंकि 91 तों लै के ये बाहर दीआं साजिशां दे तहत बाहर दीआं कंपनियां दे तहत ये इन्हां ने समझौता किया आ। अज समझौते की लास्ट मद सी किसानां नूं मारन वाली जिहड़ी इन्हां अज शुरू की आ, ये अज किसान की
नौजवान की मजदूर की रगा नू हाथ पाया आ, ये कानूनों नू रद्द करवाउण के जाना आ। इस करके मेरी बेनती आ भई भावक होण की लोड़ नहीं, जो संयुक्त मोर्चे की लीडरशिप मीटिंग करके फैसला देगी तो जेडे बैरीकेड दस दें बड़े व्डे, कोई बैरीकेड बहुत व्डे नहीं है, जे पिछों तीन बैरीकेड तोड़ के आ सकते हैं जोश के होश के नाल। तो ये जदों संयुक्त मोर्चे की लीडरशिप ने फैसला दे दिता तो ये जरूरी आ, ये मैं वैद्य नाल कह सकना कि ये दिल्ली का जाके सद संसद का घराव भी किया जा सकता आ, ये कानून रद्द कराए जा सकते आ। जे आप गल कर लिए कि सानू संघर्ष करदे आ, तीन महीने हो गए इत्थे, तीन नहीं दो महीने आ पिंड पिछे रेलों पर बह के टूल प्लाजा पर बह के गुजारे आ, पांच महीने हो गए आ, कोई बहुत लम्मा समा नहीं होया। क्योंकि सन 1907 भगत सिंह के चाचा अजीत सिंह ने 3 मार्च 1907 नूं लायलपुर विचों संघर्ष शुरू किया, उदों भी इहो इन्हां कानूनों के खिलाफ सी, जदों अंग्रेज गौरमेंट का राज सी ब्रिटिश गौरमेंट का। 8 महीने वो संघर्ष चलिया, 8 महीनों बाद अंग्रेज सरकार नूं झुकना पिया सी ते कानून वापस लैने पए सी। अज जिहड़ी मोदी की सरकार आ अंग्रेज सरकार तो वध नहीं हो गई, क्योंकि वह बहुत सख्त ते बहुत माड़ियां सरकारां सी, पर अज दे इस हिसाब नाल हिंदुस्तान दे ओ भारत दे हिसाब नाल ये जिहड़े लोग आ बहुत करप्ट आ, इन्हां दे विच किसे दे प्रति दर्द नहीं, अज साडी गल सुण नूं तैयार नहीं। गल इन्हां ने तां सुणनी आ जदों असां इन्हां दी धौण ते गोडा रखणा आ ते अपने हक मनवा के जाणा आ। इस करके संघर्ष महीना भी होर चल सकदा, दो भी चल सकदा है, इस गल तों घबराउण दी लोड़ नहीं। पिछे भी लोकां नूं बेनती करन दी लोड़ आ ते आओ इत्थे वध तो वध गिणती विच आओ। जे 28 तरीक नूं मीटिंग संयुक्त मोर्चे की हो के ते जिहड़ा अगला एक्शन आउंदा आ जो नौजवानों के मन में आ, जो आम जनता के दिल में आ, वो संघर्ष उस रूप का आ सकता आ। सानू हौसले की लोड़ आ ते कट्ठे होण की लोड़ आ। जिहड़ा कोई पासे साडा सज्जन मित्र भरा भाई कोई पासे ते आ उन्हां नूं बेनती करन की लोड़ आ। इस करके मैं सारे नूं इहो हथ जोड़ के बेनती करदा भई जे किसी के कोलों कोई गलत लफ्ज़ भी निकल गया, वो आण के गलती मन सकते आ, मनते आ, तो सारा संयुक्त मोर्चा कट्ठा आ। इस करके जिदा बाबा जी ने कहा भई ये राज पलटा करन वाली लोड़ आ, क्योंकि राज जिहड़े आ उदा नहीं बदले जाते, ये जनता बदलती आ। तो जनता कदों बदलती है, जदों जनता नूं तंगी हो जाती आ। इस वेले अज कोई भी देश दे विच कोई मुलाजम मजदूर किसान दिहाड़ीदार कोई सौखा नहीं है। चंद दिनों विच तुसां वेख्या होना तेल दीआं कीमतां कित्थे चले गईआं ने, पेट्रोल दीआं कीमतां कित्थे चले गईआं, बाकी महंगाई किद्दां वधदी जा रही आ। इस करके इन्हां सारीआं चीज़ां तों राहत तां मिलणी आ जदों इह ढांचा सिस्टम बदलिया गया, क्योंकि अगे बदलते आ पर उह बंदे आ जांदे आ 543-544 आदमी जिहड़े पार्लीमेंट विच उह ही रहिंदे आ, एक तां ग्रुप चले जांदा दूजा थल्ले आ जांदा आ, नीतियां उन्हां दीआं इक्को आ। जदों उन्हां अपने बिल वधाउणे हुंदीआं तनखाहां वधाउणीआं हुंदीआं कदी कोई विरोध नहीं होया। एक होर गल जानण वाली आ कि एक MLA बणदा आ 5 साल रह जांदा ते उहदी 80,000 पेंशन लग जांदी आ, दूजा गुरुवारी वह बनता तो 70,000 पेंशन होर ऐड हो जाती आ, तो फौजी जड़ा वो 40 साल 20 साल बार्डर के उत्ते धक्के खा के आता आ तो उसकी इको पेंशन रही आ, क्योंकि 5 साल के बहुत खतरे च तो नहीं जाते। इन्होंने सिर्फ अपने आप लुट्ट वास्ते अपने कारोबार करने वास्ते इन्होंने ये कानून बनाते आ। इस करके अज सू इस मोर्चे जितने की लड़ आ, इनू कट्ठिया रखने की लड़ आ, इन्हें तो विशाल घेरा करने की लड़ आ। पिछे जे कानफ्रेंसा मीटिंगा करते वो इस करके करते आने वाले समय में इतने जनता को कट्ठिया किया जाए, इकट्ठ वधाया जाए, जिमें बाबा जी कह के गए आ भाई 27 तरीक न बहुत व्डा इकट्ठ करके इतने नगर कीर्तन क्ढना आ वह भी सानू जरूरी आ। सारे काम नाल ही धार्मिक काम भी चलते रहने, साडा ये जिहड़ी लड़ाई आ ये भी चलती रहनी आ, क्योंकि ये जी सा जनता की राय आ ये लीडर को पहुँच चुकी आ। कल भी लीडर की मीटिंग दे विच गल्लां पहुँच चुकी आ कि लोग अगे होर एक्शन चाहन रहे आ। इस करके मेरे वीरो किसी गल तो घबराउण की लोड़ नहीं, सानू
तगड़े हो के एकजुट होकर लड़न की लोड़ आ। एक गल मैं गरंटी नाल विश्वास नाल एक गल कह सकदा कि कानून रद्द कराने तो बिना इतों नहीं जाना तो ना जावे। कानून रद्द करा के एम एस पी से गरंटी बना के दूजे किल बिल रद्द करा के ते इतों फिर वापस मुड़ांगे। तो वापस मुड़न तो बाद फिर इस ढांचे नूं बदली करन वाले पासे ध्यान देना आ, क्योंकि ढांचा बदलदे आ असीं एक एक परची दे नाल ढांचा बदलदे आ। असीं ये नहीं करना कि असा अखा मीट के तो बटन दबाई जाने, ये वेखना आ कि आने वाले समय में किहड़ा जिहड़ा लीडर आ किहड़ी सानूं अगवाई चंगी दे सकदा ते किन्ना कोलों ही अपने हक लै सकदे आ। इस करके मेरी ये अपील आ, मेरी बेनती आ कि सानू इन्हां गल्लां दा ध्यान रख के ते इस लड़ाई नूं जितण वाले पासे जाणा चाहीदा। दिल छड्डण दी घबराउण दी कोई लोड़ नहीं। साडे पिछे बहुत लोग आ रहे आ, ट्रालियां भर भर के आ रहे आ, आने वाले समय अगले एक्शन दीआं अडीकां कर रहे आ। ते मैं बेनती करदा इन्हां लफ्ज़ां नाल मैं अपनी जगह लाँगा, वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। धन्नवाद। किसान मजदूर एकता।